अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सफ़ा मक्का FI ऑटो इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग चैनल में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। आज जिस गाड़ी पे मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ये सिर्फ इस गाड़ी के लिए नहीं है बल्कि जितनी भी गाड़ियाँ हैं, टोयोटा, निसान, हुंडई और जो डिफरेंट ब्रांड हैं उनके लिए। ये गाड़ी है सेंट्रा 2016 मॉडल। गाड़ी में मिसिंग है। बहुत सारी गाड़ियाँ ऐसी हैं कि जो 6 सिलेंडर, 8 सिलेंडर और बाज़ औक़ात कुछ गाड़ियाँ 6 सिलेंडर ऐसी हैं कि जिनकी 3 कोयलें इनटेक मैनिफोल्ड के नीचे लगी होती हैं, और बहुत सारी अभी 4 सिलेंडर गाड़ियाँ भी हैं जिनमें इनटेक जो है आपकी जो कोयल लगी हुई हैं उनके ऊपर जो है दिया गया है। जब ऐसे केस की गाड़ियाँ आती हैं मिसिंग के लिए तो उनको ट्रबल शूट करना मुश्किल हो जाता है। आज मैं आपके साथ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा कि विद द हेल्प ऑफ स्कैनर आप स्कैनर के साथ कैसे जो है गाड़ी को डायग्नोज करके मिसिंग जो है गाड़ी की ढूंढ सकते हैं। कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती हैं कि उनमें प्रॉब्लम आती है, गाड़ी 1 घंटा 2 घंटे आप चलाते हैं सही होती है, जब गाड़ी आपके पास कस्टमर लेके आता है तो सही होती है। लेकिन कस्टमर बोलता है कि जब मैं कभी गाड़ी स्टार्ट करके आइडल रनिंग पे खड़ी करता हूँ या कभी किसी इशारे पे या किसी जगह पे सिग्नल पे मैं गाड़ी को रोकता हूँ तो गाड़ी में एक जर्किंग जो है ना, वाइब्रेशन फील होती है। जब भी जो है ना कभी ऐसा फॉल्ट आए कि जो कभी आता है कभी नहीं आता है, इसको ट्रबल शूट करना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन जो परमानेंट फॉल्ट होता है उसको डायग्नोज करना, मतलब गाड़ी एक तसलसल से कर रही है, मिसिंग कर रही है, तो आप उसको डायग्नोज कर सकते हैं इजीली। ज़्यादा से ज़्यादा जो कॉमन फॉल्ट आता है इंजन मिसफायर में, कभी कोई कोयल ख़राब हो जाती है, तकरीबन 10%, कभी कोई प्लग शॉर्ट हो जाता है, स्पार्क प्लग, और बहुत सारे ऐसे इशू आते हैं कि कभी वर्कशॉप में काम करने के बाद गाड़ी में या वैसे भी गाड़ी में इंजन मिसफायर की वजह कोई चीज़ ख़राब होने की वजह से, जैसे कि एक बहुत कॉमन रीज़न जो इंजन मिसफायर का बहुत सारे दोस्तों को शायद ये पता भी हो और ना भी पता हो कि ये जो रिंग्स होती हैं जो इंजेक्टर के नीचे लगती हैं, ये एक टोयोटा गाड़ी की है और एक निसान गाड़ी की है, इंजेक्टर के नीचे लगती हैं। बस औकात ये लॉन्ग टाइम तक चेंज ना करने की वजह से ये ख़राब हो जाती हैं, और यहाँ से आपका जब कंप्रेशन लीक होता है तो तब भी गाड़ी मिसफायर करती है। उसके अलावा टॉप जो रीज़न है, आपका कोई इंजेक्टर जो है कम काम कर रहा है, या कोई आपकी कॉइल कम काम कर रही है, या आपकी कॉइल जो है लीक है, साइडों से लीक है और इंजन के साथ जो है वो उसका ले रहा है, करंट वेस्ट हो रहा है, तो वो भी एक इंजन मिसफायर की वजह बनती है। या इंजेक्टर को बिल्कुल बंद हो गया तो वो एक ऐसा फॉल्ट है कि जो उसको डायग्नोज करना इजी है कि आप इजीली उसको आपके पास अगर इंजेक्टर टेस्ट मशीन है तो उस पर डाल के आप चेक कर सकते हैं। कोई कॉइल अगर काम छोड़ देती है या कोई कॉइल लीक है तो वो जो है ना आप इजीली अगर काम परमानेंट काम छोड़ जाती है तो उसको आप डायग्नोज कर सकते हैं इजीली। अगर आप गल्फ़ के अंदर काम कर रहे हैं एज ए इलेक्ट्रिशियन तो तकरीबन 50% जो है इधर इलेक्ट्रिशियन के पास जो केस आते हैं यही है कि इंजन मिसिंग के काम जो है बहुत ज़्यादा आते हैं। जैसे गर्मियों में AC का काम है, साथ में मिसिंग का काम भी बहुत जो है, इंजन मिसफायर का काम बहुत ज़्यादा आता है। तो गल्फ़ में जितने भी भाई काम कर रहे हैं या जो वर्कशॉप में काम सीख रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। तो गाड़ी में मैंने स्कैनर कनेक्ट किया हुआ है G-Scan 2, और किसी दिन मैं होटल से भी वीडियो बनाऊंगा। अभी यही लगा था इस गाड़ी में तो मैं इसी पे वीडियो बना रहा हूँ। डिफरेंट स्कैनर में ये ऑप्शन जो है मौजूद है। आपने इंजन मिसफायर की गाड़ी आई है तो ट्रबल जो इसका कोड है वो चेक करना है। उसके बाद अगर आपको कोई कोड नहीं मिल रहा है
तो गाड़ी कभी मिसिंग कर रही है, कभी नहीं कर रही है। अभी जब ये गाड़ी कल आई थी मेरे पास तो इसमें मिसिंग थी, जब सुबह मैंने गाड़ी स्टार्ट की है तो मिसिंग नहीं थी। सुबह मैं इसको एक बार इसका मैं एक्टिव टेस्ट, जैसे मैं आपके साथ अभी इंफॉर्मेशन इसकी शेयर करने लगा हूँ कि क्या ट्रिक्स है, किस तरह आपने चेक करना है। मैंने इस गाड़ी को चेक किया है, लेकिन चारों के चारों सिलेंडर जो है इसके वो प्रॉपर जो है ना काम कर रहे थे। लेकिन अभी जो गाड़ी में ये प्रॉब्लम आई है, अभी इस गाड़ी को बंद भी नहीं करना है मैंने, और इसी जगह पे इसको चेक करना है कि गाड़ी के कौन से सिलेंडर में मिसिंग है। तो ये देख सकते हैं कि आपने एक्चुएशन टेस्ट में जाने के बाद पावर बैलेंस में कुछ स्कैनर ऐसे हैं जहां फ्यूल कार्ट का ऑप्शन आता है, इंजेक्टर कार्ट, कोयल कार्ट, इस तरह के मतलब डिफरेंट चीज़ें जो आती हैं जिनको आप बंद करके आप चेक कर सकते हैं एक एक सिलेंडर को कि कौन सा सिलेंडर प्रॉपरली काम कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा है। मतलब अभी गाड़ी में मिसिंग है, लेकिन जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करके सिलेंडर 1 को स्टार्ट करूंगा तो ये गाड़ी में मिसिंग जो है ज़्यादा हो रही है, गाड़ी में मिसिंग जो है ज़्यादा वाइब्रेशन ज़्यादा हो रही है। अभी मैं इसको स्टॉप कर रहा हूँ। अगर इसको ऑफ करने से अगर गाड़ी में मिसिंग आ रही है तो इट्स मीन कि ये काम कर रहा है। जब आप इसका कॉइल या इंजेक्टर बंद कर रहे हैं तो तब ये नहीं काम करेगा। तो जैसे ही इसका सिलेंडर 2 को सिलेक्ट करके इसको जब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो ये गाड़ी फिर इसमें गाड़ी में स्टॉप करने से जैसे ही मैंने इसको इंजेक्टर को बंद किया है, कॉइल को जो इसका बंद किया है, सिलेंडर को, पावर बैलेंस को, तो गाड़ी ऑफ हो गई है, क्योंकि ये सिलेंडर पहले से काम कर रहा था। जैसे मैंने इसको ऑफ किया है तो ये गाड़ी बंद हो गई है, क्योंकि इसका जो दूसरा कोई सिलेंडर है वो प्रॉब्लम कर रहा है। और गाड़ी जैसे ही मैंने इसका ये सिलेंडर बंद किया है तो आरपीएम डाउन होने की वजह से गाड़ी बंद हो गई है। इसी तरह ये स्टेप बाय स्टेप पावर बैलेंस आप सिलेंडर 3 और सिलेंडर 4 जिस टाइम गाड़ी मिसिंग कर रही है तो आप उसी टाइम लगा के एक एक इसका बंद करेंगे, तब इसको आप प्रॉपरली जो है डायग्नोज कर सकेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ है। तो 3 मैंने इसके चेक किए हैं, ये अभी चौथा। तो जैसे ही चौथे को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो जो इसमें मिसिंग थी पहले से वही है, लेकिन मज़ीद जो है गाड़ी में ज़्यादा जो वाइब्रेशन नहीं आ रही है। तो इस मीन के जैसे ही मैं 4 नंबर को इसको कर रहा हूँ, बंद कर रहा हूँ, तो फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है गाड़ी में, क्योंकि 4 सिलेंडर में पहले से इसकी जो 4 इसका सिलेंडर है, 4 सिलेंडर गाड़ी है, तो इसका जो 4 नंबर है इसमें पहले से मुश्किल है। तो ये गाड़ी है जिसके देख सकते हैं 4 सिलेंडर गाड़ी है, तो इसके ऊपर मैनिफोल्ड इसके ऊपर है। ये सिर्फ इसकी ये वाली जो कॉइल है ये बाहर है, ये वाली इसकी कॉइल जो है ये बाहर है। तो ये देख सकते हैं ये इंजेक्टर है, इंजेक्टर के नीचे जो है आपको पता है कि एक ओरिंग आती है। 2 तरह की मैंने आपके साथ जो है ओरिंग की शक्ल जो है मैंने आपको बताई है अभी। तो ये अगर लॉन्ग टाइम तक आप चेंज नहीं करते हैं तो ये भी एक मिसफायर की वजह है। उसके बाद आपकी अगर कॉइल लीक है तो ये इसकी 4 नंबर कॉइल है जो काम नहीं कर रही थी। तो देख सकते हैं कि ये साइड से हल्का हल्का लीक हो रही है। ये कभी कभी इंजन के साथ जो है करंट को, इसके लिए ये इंजन है यहाँ सारा अर्थ है, और जब ये करंट इसका बाहर लीक होना शुरू हो जाता है इंजन का करंट जो है ये बाहर इस तरह लीक होना शुरू हो जाता है। अभी वीडियो में सही क्लियर नज़र नहीं आ रहा है, तो गाड़ी मिसिंग करना शुरू कर देती है। और जब पूरा इसका करंट जो है प्लग पर जाना शुरू हो जाता है तो इसकी मिसिंग जो है बंद हो जाती है। ये कुछ इंफॉर्मेशन थी इंजन मिसफायर के हवाले से। बहुत सारी गाड़ियों में जैसा कि कोड आता है कि मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर,
मतलब एक या एक से ज़्यादा जो सिलेंडर हैं वो काम नहीं करते हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ हैं जिनमें आप डाटा लिस्ट में उसका मिसफायर का ऑप्शन दिया होता है। आप सारे सिलेंडर को सिलेक्ट करके देख सकते हैं कि कौन सा जो है सिलेंडर में मिसफायर का डाटा शो कर रहा है। और ये जो मैंने आपके साथ अभी एक्चुएशन टेस्ट से इसका तरीका शेयर किया है, ये भी इससे भी आप जितनी भी गाड़ियाँ हैं 6 सिलेंडर 8 सिलेंडर जिनका इनटेक के नीचे कॉइल दी गई हैं उनको आप डायग्नोज कर सकते हैं इजीली। ये देख सकते हैं कभी आरपीएम अप हो रहा है, कभी डाउन हो रहा है, कभी अप हो रहा है, कभी डाउन हो रहा है। कॉइल अंदर है, इसके अंदर भी डाले हुए, कभी अप हो रहा है, कभी वैसे ही करंट लीक हो रहा है तो ये आरपीएम जो है वो डाउन हो जा रहा है। और जैसे ही वापस जो है करंट पूरा मिलना शुरू हो जाता है प्लग को तो इसका आरपीएम कांस्टेंट हो जाता है। तो ये कोई इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर की है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें। जितने भी मेरे दोस्त काम सीखने वाले हैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि उनके लिए ये वीडियो जो है यूज़फुल साबित होगी। फ़ी अमान अल्लाह।